छींक आने पर क्या करना चाहिए? सुनकर आप हैरान रह जाओगे। आइए जानते हैं। इस्लाम में छींकने को अल्लाह की तरफ से रहमत और सेहत की निशानी समझा जाता है। जब कोई छींकता है तो उसे कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। छींक सुनने वाला जवाब में कहे या रहमकुल्लाह, अल्लाह आप पर रहम करे। छींकने वाला जवाब में कहे या हदिकुमुल्लाह व यस्लह बालकुम, अल्लाह आपको हिदायत दे और आपके मामलात दुरुस्त करे। ये ज़रूरी आदतें दोस्तों में लाजमी शेयर करें। आप छींक आने पर क्या कहते हैं? कमेंट में ज़रूर लिखें।